तो अपने नजर मार लेते हैं ज़्यादा अच्छा रहेगा। हाँ व्हाट्सएप भेज दी ना वैसा में सुनो तो जो हमरा से आई बार में भेंट करूँ तो हम वही में आ जा सके हम निकले बजे से सवेरे मंदिर लगन जो हमरा से भेंट कर ली तो हम भेंट कर सके तो हम घर नहीं आई नहीं बोला भूसा नहीं दुकान है जान ली भूसा खावा के काजी को करे जोन के समय से निकले सवेरे आई में आ जा जो वहां के भेंट करो तो बाराती की पोजीशन है कहाँ पहुँची